नमस्कार दोस्तों, आज मेरे पास है एक खास किताब विंग्स ऑफ फायर। इसे मैंने ऑनलाइन मंगवाया है और अब आपको दिखाऊंगा इसके वो विचार जो जिंदगी बदल सकते हैं। नंबर 1, सपना वो नहीं जो आप नींद में देखते हैं। सपना वो है जो आपको सोने नहीं देता। नंबर 2, जीवन में कठिनाइयां जरूरी हैं, क्योंकि उन्हीं से सफलता का स्वाद आता है। नंबर 3, आपको सपना देखना होगा, तभी तो आपके सपने सच हो सकेंगे।